केएमसी की तरफ से न्यू मार्केट में कल सर्वे चल रहा था और कुछ दुकानदार कल आकर दालों को फेंकने लगे। ये आरोप लगाया है न्यू मार्केट के कुछ हॉकर्स ने। क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं वहां के हॉकर्स से। जुमा का दिन था, हम थे नहीं यहाँ, तो कल नमाज पढ़ने के लिए हम गए हुए थे। तो नमाज पढ़ने के लिए गए हुए थे तो मेरा छोटा भाई था यहाँ पे, वो उनसे कॉर्पोरेशन वाले नाम पूछे और नाम बता दिए। उसी में जो है ऑफ साइड वाले जो दुकानदार लोग जैसे यहाँ के हैं, कौन थे नहीं थे हमको मालूम नहीं, वो आ करके डाला जो है उठा करके ये करने लगे। बस कौन सा डाला था आपका? ये डाला था, फेंक दिया गया था, फेंका गया था, बट यहाँ के जो लोग हैं वो अब श्रीराम मार्केट के जो बहुत सारे दुकानदार लोग हैं वो और बहुत सारे ऑफ साइड के लोग हैं वो सब जो है आकर के यहाँ पे उपचार मचाने लोग थे। नहीं, कॉर्पोरेशन के लोग साथ में थे, वो लोग बोले कि हम लोग नाम लिख रहे हैं। इसी विषय पे जो है आदमी लोग बोला कि ये नया डाला है, जबकि ये ऑन क्या बोलते हैं बैठाया हुआ डाला है। तो हम लोग जो है जैसे हम लोग कॉर्पोरेशन जैसे हम लोग गवर्नमेंट हम लोग को जैसे बोलेगा करने के लिए उस तरीक़े से हम लोग करेंगे, बट इसमें अगर दुकानदार आकर के अगर बीच में अगर कुछ करता है हम लोग को उठाने का या हम लोग को यहाँ से हटाने का कोशिश करता है तो फिर हम लोग तो पेट के लिए कुछ भी अगर करना होगा तो करेंगे। कुछ एलिगेशन ये सरासरी झूठ बात है, वो तो बचा रहे थे, सेफ कर रहे थे। आप लोगों को सेफ जो इंसान जो गरीब इंसान जो कमा रहा खा रहा किससे सेफ कर रहे थे? कॉर्पोरेशन के लोगों से? नहीं नहीं, जो आकर के ऑफसाइड के लोग जो आकर के यहाँ पे उपद्रव मचा रहे थे उनको उनसे सेफ कर रहे थे। देखो व्यापारटा হচ্ছে এখানে আমাদের হকার ভাইরা যারা আছে তারা প্রত্যেকের পরিবার আছে, বাচ্চা আছে, পড়াশোনা আছে, সেই সব নিয়ে দীর্ঘদিন ধরে এখানে হকারি করছে। হঠাৎ আমরা জানতে পারি সিটি ভেন্ডিং কমিটির একটা সার্ভে হবে, সেই সার্ভের জন্য আমরা এখানে আমাদের যেহেতু হকারের সংগঠন আছে, হকার নিউ মার্কেট হকার সুরক্ষা ইউনিয়নের পক্ষ থেকে আমরা লিডারশিপ এখানে ছিলাম, কর্পোরেশনকে আমরা সাহায্য করছিলাম এবং হকার ভাইরাও যাতে ঠিকঠাক করে দোকান লাগায় সেটা দেখছিলাম। তার মধ্যে কিছু দোকানদার একজোট হয়ে এসে আমাদের হকারদের জোর করে এই ডালাটাকেও জোর করে তুলে ফেলে দিচ্ছিল। সেই সময় আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে আমরা সবাই সংগঠনের নাম আছে নিউ মার্কেট হকার সুরক্ষা ইউনিয়ন, যার প্রেসিডেন্ট হচ্ছে মদন মিত্র, ইউনিয়নের নাম হচ্ছে নিউ মার্কেট হকার সুরক্ষা ইউনিয়ন, প্রেসিডেন্ট হচ্ছে আমাদের মাননীয় বিধায়ক মদন মিত্র। ওনার নির্দেশে আমরা কর্পোরেশনের মেয়রের যারা এসেছিলেন প্রতিনিধি তাদেরকে আমরা সাহায্য করছিলাম। কিন্তু আমার নাম মসিউর রহমান হালদার বাচ্চু, আমিও হকারি করি প্লাস আমার হকার সংগঠনের সঙ্গে যুক্ত, আমার লিনসে স্ট্রিটে ডালা আছে। আপনাদের উপর এলিগেশন রয়েছে কি? একদম পুরোপুরি মিথ্যে গুজব রটানো হয়েছে আমি মনে করি। যারা এটা একটা ইংরেজি পত্রিকায় বেরিয়েছে আমাদের কাছেও এসছে খবরটা, এটা পুরো মিথ্যে। আমরা কর্পোরেশনের মানুষ যারা এসছেন পুলিশ তাদেরকে আমরা সাহায্য করছিলাম, হকারদের বলছিলাম পিসফুলি তোমরা দোকান লাগাও, আমরা এটা বলেছি, কিন্তু মিথ্যে একটা খবর আমাদের ছাপানো হয়েছে। এটা হকারদের বিরুদ্ধে এটা একটা ষড়যন্ত্র বলে আমরা মনে করি, কারণ এই এত হকার তারা যাবে কোথায়? সরকার আমাদের আছে, কর্পোরেশন আমাদের আছে, আমরা সরকারের যাবতীয় জিনিস আমরা সাহায্য সহযোগিতা করতে রাজি আছি। আমাদের বিকল্প পথ চাই, আমাদের রুজি রুটির জন্য আমরা এখানে দোকানদারি করছি, হকারি করছি, আমরা কেউ শখে আছি এইখানে। আমাদের হকার আছে প্রায় 150 থেকে 200, সব সিটিং হকার, সিটিং হকার আমরা এখান থেকে 10-20 বছর থেকে আছি। ঠিক আছে, হম প্যান্ট আর ইয়ে বেচতে হ্যাঁ, স্কার্ফ বেচতে হ্যাঁ। কাল ইয়া পে সার্ভে হো রা থা তো দোকানদার লোক আয়া হ্যা, ঠিক আছে, উসকে বাদ মে ডালা কা মাল ফেঁক রা, তো উসকা ফেঁকনে কা তো দায়িত্ব বনতা নি হ্যায়। ডালা কা মাল ফেঁকা হ্যায়? নাই, মেরা নাই ফেঁকা, মেরা বগল ওয়ালা কা ফেঁকা হ্যায়। হ্যাঁ, কিতনে লোগো কা ফেঁকা হ্যায়? দো চার আদমি কা ফেঁকা হ্যায়। আচ্ছা, আপ লোগ নে ক্যা কাহা? ক্যা বোল রা থা, ফেঁক কর ক্যা কহ রা থা? উন লোগ চাহ রা থা কি হকার কো হটা দেগা, এসে কর দেগা, ও কর দেগা, তো ফির জো কর্পোরেশন কা জো আদমি হ্যায় ও তো বোল রা কি দোকানদার কা কোই মতলব নেই, ইয়া পে হকার হ্যায় আর জো ইয়ে জো সার্ভে ওয়ালা লোগ হি রহেগা উন লোগ ঝুট মুট কা ভিড় লাগা রা আর পুরা চিল্লা চিল্লি কর রা। মমতা বন্যার্জি, ক্যা আপিল করনা চাহেঙ্গে?
दीदी से यही अपील करना चाहेंगे कि हम लोग दीदी का हॉकर है और वो हम लोग के लिए क्या बोलता बहुत कुछ काम करती है और बहुत कुछ अच्छा से रखना चाहती है। दीदी हम लोग के लिए बहुत बढ़िया है, हम लोग उनका सपोर्ट में है और दीदी भी सपोर्ट में। न्यू मार्केट हॉकर ने वो मतलब गलत इल्जाम लगाया है, कुछ दुकानदार जो है मार्केट का है एकदम श्रीराम मार्केट का दुकानदार कुछ ऐसा है कि उन लोग काम में बाधा दे रहा, न्यू मार्केट का दुकानदार लोग मतलब क्या बोलता कारपोरेशन का लोग को बाधा दे रहा है, हम लोग के तरफ से कोई भी बाधा नहीं है। ये कौन लोग थे बताएंगे जरा? हॉकर हूँ मैं, यहाँ नाइट सूट बेचता हूँ। कल हुआ क्या, सर्वे वाला जब कमिटी आया था तो उसके संग कुछ दुकानदार भी थे, दुकानदार लोग भी थे, तो सर्वे कमेटी वाला अपना काम कर रहा था कि उन लोगों क्या क्या काम करने हैं, वो लोग अपना काम कर रहे थे। फिर जो मार्केट के एसोसिएशन के हैं कुछ गिने चुने लोग हैं जिनका मैं नाम नहीं लूँगा, चार पांच जन हैं, जैसे हॉक मार्केट हो गया, न्यू मार्केट हो गया, श्रीराम मार्केट हो गया, वो लोग आ रहे, वो लोग मतलब कुछ सुन ही नहीं रहे, सामान उठा के उन लोग फेंकना चालू कर देंगे, उन लोग को तो फेंकने का कोई हक ही नहीं बनता, वो लोग कैसे फेंकेंगे? नहीं हम लोग क्या फेंकेंगे, और हम अपना सामान कोई फेंकता है क्या? अपना सामान तो कोई फेंकता ही नहीं है, और हम लोग सामान फेंकेंगे क्यों? पता है ये एक प्लानिंग करके ये दुकानदार लोगों ने जो है एक सीन क्रिएट किया है जानबूझ करके। इसमें हम लोग कॉपरेट कर रहे थे, जो आए थे कॉरपोरेशन के लोग वो लोग आराम से सर्वे कर रहे थे। ये एक प्री प्लान गेम हुआ। ये दुकानदार लोग जो है ये चाह रहे हैं एक सीन क्रिएट कर करके एक गलत मैसेज दिया जाए, हमारे यूनियन को बदनाम किया जाए, ये बदनाम करने का साजिश है। हम लोग हॉकर हमेशा जो है कॉपरेट करते हैं, प्रशासन हो या कॉरपोरेशन के जो भी अधिकारी आते हैं हम लोग उनको रिस्पेक्ट देते हैं और उनके सपोर्ट में फेवर में हम लोग काम करते हैं। ये जो है दुकानदार एक षड्यंत्र रच रहे हैं जिसमें हॉकर लोग को डिस्टर्ब किया जाए और हॉकर के खिलाफ एक मुहिम बनाया जाए। कुछ यहाँ पे दलाल बीजेपी का लोग है दुकानदार। टाउन वेंडिंग कमेटी कल आज भी सर्वे हुआ है, शांतिपूर्वक से सर्वे हुआ। आज भी हम लोग हॉकर लोग रास्ता में थे, आज भी हम लोग उन लोगों को सपोर्ट किए, यहाँ तक का आज हम लोग को पुलिस भी कॉपरेट किया, बोला आज जो भी हुआ शांतिपूर्वक से ये आज सर्वे चला है। लेकिन कल कुछ इस घटना घटा है कि कुछ दुकानदार एसोसिएशन वाला यहाँ पे आके कुछ किसी को भड़काया है, भड़काने के बाद में इशू कर दिया है कि हॉकर सुरक्षा यूनियन को ऊपर में एक इल्ज़ाम लाया है। तो ये सब जो ऐसा कुछ कांड हुआ टाउन वेंडिंग कमेटी को, तो हम लोग कॉपरेट कर रहे हैं, आज भी इसमें हम लोग सब थे, बल्कि आज हम लोग करीब 300-400 लोग थे। आज भी उन लोगों से आप जाके यह होता हम लोग अगर कारपोरेशन के टाउन वेंडिंग कमेटी का लोग है उनसे भी पूछिए कि आज हम लोग सबका साथ में कॉपरेट करके आज हम लोग चले हैं। दो मिनट बस यही बोलना चाहेंगे, और यही बोलना चाहेंगे सरकार से अपील करेंगे, यहाँ का गवर्नमेंट से अपील करेंगे कि हम लोग हॉकर है, हम लोग रास्ता पे कमाते हैं, हम लोग सब चीज़ का। जी में देखिए हम लोग यहाँ पे आप लोग सुन ही रहे होंगे कि मेयर फिराद हकीम साहब जो हॉकर के नेतृत्व में बात कर रहे हैं कि एक तरीका बनाया जाएगा, जो भी गठन देवसीदा इसमें देख रहे हैं, बहुत सारे टीएमसी के लीडर हैं जो सरकार है मौजूदा वो सब देख रहे हैं। इसी में 7-8 दिन से सर्वे चल रहा है, सब दुकानदार को सब जितना भी डाला है सबका सर्वे चल रहा है। तो यहाँ पे कल सर्वे होने के लिए हमारे केएमसी से कुछ लोग जो कमेटी गठन किया गया है वो लोग आए थे, यहाँ सर्वे चल रहा था, इतने में कुछ दुकानदार आके ये नया डाला ऐसे ऐसे करके फेंकने लगे, जिसके हम लोग यहाँ पे और भी मेरे सैफ भाई हैं और भी बहुत सारे गार्जियन हैं, हम लोग यहाँ होकर यूनियन लीडर को देखते हैं, तो वही हम लोग को जब सुने तो हम लोग यहाँ पे आए। मेरा आप लोग से भी ये बोलना है कि जब केएमसी अपना काम कर रहा है, सरकार अपना काम कर रहा है, हमारा ये केएमसी से लोग आके सर्वे कर रहे हैं, इसमें दुकानदार लोग का आने का क्या मतलब है? वो क्यों बताएगा क्या पुराना है क्या नया है? हमारा कोलकाता पुलिस, कोलकाता कॉरपोरेशन और जो कमेटी गठन गया वो लोग का काम है। तो यही बात के लिए यहाँ पे थोड़ा सा बहस हुआ था, बाकी हम लोग केएमसी के ऑलवेज सपोर्ट है, बिकॉज यही सरकार माई बाप है हमारा, जो करेंगे जैसे करेंगे ये सरकार भी हमारा, हम लोग इनको इस सरकार को बहुत पसंद करते हैं, टीएमसी सरकार को, जो राय निकलेगा जो होकर के नेतृत्व में बात निकलेगा उसको माना जाएगा। कॉरपोरेशन जिस तरह से गाइडलाइन देगी, कोलकाता पुलिस जिस तरह से गाइडलाइन देगी उसको फॉलो करते हुए हम होकर लगाएंगे, लेकिन जब सर्वे करते हुए दुकानदार का काम नहीं था वो लोग यहाँ पे आके क्यों डिस्टर्ब करेंगे? तो आप खुद पूछ सकते हैं, ये खाली के और यहाँ पे ये सब बोलो
कल यहाँ पे। आप लोग मेयर पीड़ाधिकारी से बात किए हैं कि नहीं किए? हम लोगों ने अभी बात नहीं किया है, अभी सर्वे चल रहा है, सर्वे के बाद जो निर्णय निकलेगा उसके टॉपिक पे फिर हम लोग बात करेंगे कि सर हम लोग इतने पुराने हैं, हमारे लिए ये गाइडलाइन बना दीजिए, ये कर दीजिए। जो सरकार अगर हम लोग को टैक्स का कुछ ये पहले भी 2015 में हम लोग को मिल चुका है वो ट्रेड लाइसेंस, उसके ऊपर भी काम कीजिए, ये सब बताया जाएगा। हम लोग का डाला बंद था, हम लोग को खाना भी खिलाया, 6 दिन डाला बंद था, हम लोग खाना खिलाया, मेरा बच्चा का दूध दिलाया, सब कुछ दिलाया, झूठ से बोलेंगे খুব পরিশ্রম কিছু দোকানদার অনেক প্রবলেম করেছে, আমাদের স্যার ভাই রিয়ান ভাই আমাদের হেল্প করেছে কিন্তু কর্পোরেশনের গায়ে হাত দিইনি। বাচ্চা নিয়ে নেই স্যার, বহুত দিন সে আমার ঘর মে একটু বেটি হ্যায়, वही हम लोग सुनते है, उसके आगे हाथ कोई नहीं लगाता है, मगर फिर भी जुलुम होता है हम लोग को, पर पुलिस आता है ये जुलुम करता है, उधर से आता है जुलुम करता है, हम लोग कोई जुलुम नहीं करते सर, यही में हम लोग को दाल रोटी चलनी चाहिए नमक रोड, बस बाल बच्चे उतार के आके यहाँ पर जुलुम करते सर, हम लोग को कुछ नहीं बोला, यहाँ से चलिए, कुछ भी नहीं मानता चुप भाई साहब भाई। जब आता है सर तब उसका साथ में दुकानदार लोग उतार आता है, दुकानदार जब आता है तो फेंकने चालू हो जाता है, रियान भाई साहब भाई आया बोल के हम लोग बच गए थे, नहीं तो सब दुकानदार लोग हम लोग का मारते हैं, गलत बात है ये पूरा गलत बात है, वही बात तो आ गया, हम आपको इसमें हम लोग बोले गलत बात है, अगर बोलेगा कि जुलुम किया इसके लिए हम लोग जो बोलिएगा हम लोग मान लेंगे। কালকে আমাদের এখানে সব সার্ভে করতে এসেছিল, আমরা আজকের থেকে না অনেক বছর ধরে এখানে আছি, তো কিছু দোকানদাররা এসে আমাদেরকে খুব মানে জ্বালাতনগিরি করেছে, বলছে এরা লাগায় না এখানে থাকে না, আমরা আজকে থেকে না প্রায় কমসে কম 10-12 বছর ধরে হয়ে গেছে আমরা এখানে লাগাচ্ছি, আমরা নতুন সার্ভে হচ্ছে সিনেমা হতে দিন, ভালো করে দোকানদার কাছে রিকোয়েস্ট করছি আমাদের যেন ঝামেলা না করে, আমরা যেরকমভাবে লাগাচ্ছি আমাদের যেন এটা লাগানো দিতে হয়।